सो हेलो गाइस, ये हैं हमारी सुपर मेटियोर 650 एंड इसमें हमने लगाए हैं गुडसेवक के एग्जॉस्ट। सो हम अब इसका एग्जॉस्ट चेक करेंगे कि एग्जॉस्ट नोट कैसा आता है। बिना रेस के इतने लाउड हैं, इतना बेस अच्छा है। सो अब हमें इसमें थोड़ा सा रेस लेके देखते हैं कैसा एग्जॉस्ट आता है। एग्जॉस्ट एक नंबर। सो ये था हमारा सुपर मेटियोर 650 का एग्जॉस्ट चेक, गुडसेवक एग्जॉस्ट।